सो फ्रेंड, अगर आप भी हैं यूट्यूब वीडियो क्रिएटर्स और आप डालना चाहते हैं अपने वीडियो में तरह तरह के साउंड इफेक्ट, तो फ्रेंड ये वीडियो आपके बहुत ही काम आने वाली है। फ्रेंड वीडियो को पूरा वॉच करिएगा और पूरा समझिएगा। फ्रेंड आज मैं आपको बताने वाला हूँ 2 ऐसे तरीके जिनको यदि आप समझ जाते हैं तो आप अपने वीडियो में एक प्रकार के साउंड इफेक्ट डाल सकते हैं। जैसे कि लाइक किसी बच्चे की आवाज़ हो गई, किसी एनिमल्स डॉग की आवाज़ हो गई और लॉयंस की आवाज़ हो गई, किसी भी प्रकार की एनिमल्स की हो गई, चाहे ह्यूमन की हो गई या किसी भी प्रकार की हो गई, इंस्ट्रूमेंटल वॉइस हो गई, लाइक जैसे बांसुरी की आवाज़ हो गई, गिटार की आवाज़, कुछ भी आप अपने वीडियो में ऐड कर सकते हैं, वो भी नॉन कॉपीराइट। तो फ्रेंड वीडियो को पूरा वॉच करिएगा। साथ ही साथ मैं आपसे फ्रेंड ये भी रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि 61% लोग ऐसे हैं जो हमारे वीडियो को परमानेंट वॉच करते हैं लेकिन हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते। तो फ्रेंड आप ये समझ लीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं करेंगे तो हमारा मोटिवेशन डाउन हो जाएगा। तो फ्रेंड हमारा मोटिवेशन डाउन हो जाएगा तो हम अच्छी वीडियो आपके लिए नहीं ला पाएंगे, अच्छी जानकारी आपको नहीं दे पाएंगे। तो फ्रेंड कृपया ऐसा मत करिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन बटन प्रेस कर दीजिए ताकि हमारा मोटिवेशन लेवल ऊपर उठे और मैं आपको लाऊं इस वीडियो से भी अगली अच्छी वीडियो। तो फ्रेंड चैनल को अभी सब्सक्राइब करके बेल आइकन में प्रेस कर दें। इस चैनल को पहली बार विजिट कर रहे हैं। साथ ही साथ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि इस नॉलेजेबल और अच्छी सी ट्रिक को आपके हर फ्रेंड्स और रिलेटिव्स जान सकें। और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को एक लाइक जरूर कर दें। और यदि आपको कोई डाउट रह जाता है हमारे इस वीडियो के बाद तो हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, मैं उसका रिप्लाई दूंगा और मैं उस पर अगर होगा तो मैं वीडियो भी बनाऊँगा। तो फ्रेंड आपका ज़्यादा टाइम वेस्ट न करते हुए आपको ले चलता हूँ अपनी मोबाइल की स्क्रीन पर, वहाँ से स्टेप बाय स्टेप बताता हूँ दोनों मेथड जिसमें आप नॉन कॉपीराइट फ्री बैकग्राउंड म्यूजिक कैसे ऐड कर सकते हैं। फ्रेंड तो हम अपनी मोबाइल स्क्रीन पर आ चुके हैं और यहाँ से हम आपको स्टेप बाय स्टेप बताएंगे कि आप दोनों प्रकार के साउंड इफेक्ट अपने वीडियो में डालने के लिए कैसे डाउनलोड कर सकते हैं। तो फ्रेंड पहले तरीके के लिए हम चलते हैं अपने क्रोम ब्राउज़र में। तो फ्रेंड क्रोम ब्राउज़र में एंटर करते हैं और क्रोम ब्राउज़र में एंटर करने के बाद में हम देखते हैं क्रोम ब्राउज़र का हमारा डेस्कटॉप साइट नहीं है तो डेस्कटॉप साइट में इसको कर लेते हैं। तो हम डेस्कटॉप साइट पे क्लिक कर देते हैं और हमारा ये डेस्कटॉप साइट में हो गया फ्रेंड्स। इसके बाद में हम यहाँ पे YT स्टूडियो सर्च कर लेते हैं। YT स्टूडियो जैसे सर्च करते हैं, YT स्टूडियो सर्च करने के बाद में फ्रेंड्स सबसे ऊपर जो है हमारे YT स्टूडियो जो है ऐप खुल जाता है। तो फिर हम YT स्टूडियो में हम क्लिक करते हैं। तो फिर YT स्टूडियो में क्लिक करने के बाद हम आ गए हैं अपने YT स्टूडियो में और यहाँ से हम जो ये सबसे नीचे ऑप्शन आता है ऑडियो लाइब्रेरी का, तो ऑडियो लाइब्रेरी में हम एंटर करेंगे। तो फ्रेंड ऑडियो लाइब्रेरी में हम इंटर कर जाते हैं और देखते हैं कि इसका इंटरफेस खुलता है। लाइब्रेरी का इंटरफेस हमारे सामने आ चुका है फ्रेंड। इसमें अब हमको साउंड इफेक्ट चाहिए तो साउंड इफेक्ट का जो सामने जो ऑप्शन दिख रहा है तो साउंड इफेक्ट पे हम क्लिक करते हैं। तो फ्रेंड जैसे हम साउंड इफेक्ट पे क्लिक करते हैं देखते हैं हमारे पास कई प्रकार के साउंड इफेक्ट आ चुके हैं। इनको साउंड इफेक्ट है और हम अगर चाहते हैं कोई अलग सा साउंड इफेक्ट जैसे लाइक किसी बेबी की आवाज़ या किसी एनिमल्स की आवाज़ या कोई इंस्ट्रूमेंटल, तो फ्रेंड इसके लिए एक ऑप्शन दिया गया है हमारे पास इसमें सर्च फिल्टर इन लाइब्रेरी का। तो इस पर सर्च फिल्टर वाले पे क्लिक करते हैं और सर्च फिल्टर वाले पे क्लिक करने के बाद में फ्रेंड्स हमारे पास ये ऑप्शन आ जाता है कैटेगरी का। तो फ्रेंड कैटेगरी पे हम क्लिक करते हैं और कैटेगरी पे क्लिक करने के बाद देखिए फ्रेंड्स हमारे पास ये कई ऑप्शन आ गए हैं। इसमें अलार्म्स के, एनिमल्स के, हॉरर्स के और फिर के कोई भी सा आप चूज करते हैं। जैसे फ्रेंड्स हमको हॉरर्स का चाहिए तो जैसे हमारा हॉरर्स लिख के आ रहा है तो हॉरर्स वाले पर क्लिक करेंगे और यहाँ से नीचे अप्लाई का बटन है, अप्लाई पे क्लिक कर देंगे। जैसे हम अप्लाई करते हैं फ्रेंड्स हॉरर